آنکھیں میچ کے غزل سننا، پیسے تو دے دیے بہت، غزل سننا. دل دکھا کر देखा है जब से दूसरा अच्छा नहीं लगता. कुछ लोग मुझे मेरे दोस्त फरमाइश थी कि जुनैद भाई अगर गजल पढ़े तो फेसबुक पे लाइक जरूर डालिएगा, तो जो लोग सुबह देखें वो भी सुने, जो अभी सुन रहे हैं वो भी सुने. मोहब्बत में किया वादा मुझे सच्चा नहीं लगता, उसे देखा है जब से दूसरा अच्छा नहीं लगता. वो मेरा कुछ नहीं लोगों मगर फिर भी न जाने क्यों, उसे देखूं किसी के साथ तो अच्छा नहीं लगता. और मेरे अजीज मेरे दोस्त खड़े हैं, इनकी भी बड़ी फरमाइश थी ताके दुनिया ये ना समझे हम में दूरी हो गई. जब भी छोड़ना तो मुस्कुरा कर छोड़ना.
ये ना समझे हमने दूर हो मैं जानता हूं कि आप गाना भी बहुत अच्छा समझते हैं साथ जब भी छोड़ना तो मुस्कुरा कर छोड़ना उनको मैं शेर दे रहा हूँ। बड़े प्यारे हमारे कुछ पीछे बैठे हैं जिन्होंने सुल्तानी को बहुत सुना है और अल्हम्दुलिल्लाह प्यार करते हैं और अजीज मेरे जितने लोग बैठे हैं। है तरीके और भी है तरीके और भी मुझसे बिछड़ने के लिए मुझसे बिछड़ने के लिए क्या जरूरी है कोई क्या जरूरी है कोई तोहमत लगा कल छोड़ना जानिब कभी मुझको अपना इस कदर पागल बना कर छोड़ना बड़े शायर जनाबे जौहर कानपुरी साहब, ये उनकी गजल है। इसमें एक शेर कहने की मैंने कोशिश करी है जनाब, मैं महेश कुमार राव साहब जो मेरे साथ तबले पर हैं, मेरे बड़े भाई, मेरे अजीज, ये खुद भी बहुत हसीन शायरी करते हैं।
रोशन उज्जैन भी तखल्लुस भी है इनका। मैं बतौर इसलिए पढ़ रहा हूँ महेश भाई और तमाम सुनकारों से, उसकी सारी खामियां रहने दो उसके साथ, बुरा है तो उसकी बुराई उसके साथ रह दो, क्योंकि मैं मिश्रा मुझे याद नहीं आ रहा है बुजुर्ग शायरों का है और बुजुर्ग फनकारों ने पढ़ा है कि चांद के दाग पे नजर मत डालो, रोशनी अपने साथ रखो, क्योंकि अगर कोई बुरा है तो उसकी बुराई मत जानो, वो आपके साथ कैसा है बस ये जानो, और आप कैसे हैं वो जानो। क्यों? उसकी सारी खामियां रहने तो उसके साथ में, अपनी सारी खूबियां, अपनी सारी खूबियां उस पर लुटा कर ताकि उसे महसूस हो जाए कि मैंने क्या चीज खो दी, उसकी सारी खामियां रहने तो उसके साथ में, अपनी सारी खूबियां, अपनी सारी खूबियां उस पर लुटा। जी नहीं पाऊंगा मैं होश बाकी रह गया तो, जी नहीं पाऊंगा मैं मुझको अब कुछ नहीं आ, होश बाकी रह गया तो जी नहीं पाऊंगा मैं कुछ न याद आ, हे मुझे कुछ न याद आ, हे मुझे अग्नि पिला कई छोड़।